वेलकम बैक टू न्यू वीडियो गाइज। और अभी आज हम चला रहे हैं N160 ही है हमारे दोस्त की। लेकिन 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 इसमें कुछ डिफरेंस है जो कि मैं अभी दिखाता हूँ, रुको। डिफरेंस ये है, यहाँ से कुछ भाई ने सिस्टम लगाया है। तो भाई ने कैटालिटिक कन्वर्टर जो है, ये देख सकते हो, ये कैटालिटिक कन्वर्टर यहाँ तक है। और हाँ, इसका सेकंड पॉइंट जो है, मतलब यहाँ पे शायद एक सेंसर यहाँ पे, इसका नाम मुझे पता नहीं है, वीडियो में मेंशन कर दूंगा। ये एक है और ये एक है, शायद ये O2 सेंसर है। आई थिंक O2 सेंसर ही है, ये एक और ये एक, ये दोनों। और भाई ने जो इंस्टॉल करवाया है यहाँ से करवाया है। तो साउंड सुनते हैं अभी। ऐसा कुछ साउंड आता है। तो गाइस, ये बाइक हाथ छोड़ने पे स्ट्रेट चलती है या फिर लेफ्ट राइट भागती है, वो भी देखने वाले हैं। क्योंकि इसके पहले भाई ने जो है, जब भी ये एग्जॉस्ट मॉडिफाई नहीं करवाया था, स्टॉक एग्जॉस्ट था, तब मैंने हाथ छोड़ के चलाया था तो बाइक स्ट्रेट जा रही थी। तो एक्चुअली ये मुझे वीडियो दिखानी है, जो कि बजाज के सर्विस सेंटर और जो ASM सर है, हालांकि बहुत हेल्प करते हैं वो मेरी। जब भी कंप्लेंट डालो, जब भी मैसेज डालो, उनका रिप्लाई आता ही है। तो ये 4th गियर पे है और ये हाथ छोड़ दिया और बाइक देख सकते हो स्ट्रेट ही जा रही है। और थोड़ी बहुत रोड, मतलब ये जो जगह है ऊपर नीचे होने के कारण ऐसे ऊपर नीचे हो रही है, मतलब लेफ्ट राइट जा रही है, नहीं तो बहुत अच्छी चल रही है, स्ट्रेट चल रही है हालांकि। आहा, क्या साउंड है गाइस, क्या साउंड है इसके, मतलब लाजवाब साउंड है। जा रही है और अभी गेंडा हो जाता मेरा। देख सकते हो बाइक फिर भी स्ट्रेट जा रही है, सेकंड गियर में फिर भी स्ट्रेट जा रही है यहाँ पे। हालांकि यहाँ पे भी बाइक स्ट्रेट ही जा रही है। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में।